दिवाली के लिए क्या दोस्तों के टिकट पर ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं? प्लान करने से पहले समझे पूरी बात। आपके पास कंफर्म ट्रेन टिकट है और आप किसी वजह से सफर पर नहीं जा पाएंगे तो आप फैमिली मेंबर को टिकट ट्रांसफर कर सकते हैं और इस तरह आपके टिकट पर चाहे तो सफर कर सकते हैं। रेलवे के नियमों के मुताबिक टिकट ट्रांसफर फैमिली मेंबर समेत पति पत्नी माता पिता भाई बहन बेटा बेटी को किया जा सकता है। टिकट ट्रांसफर के लिए आपको ट्रेन खुलने के समय से कम 24 घंटे पहले रिक्वेस्ट देना होगा। छूट के साथ जारी टिकट के ट्रांसफर में नाम बदलाव की कोई भी परमिशन नहीं मिलती है। टिकट ट्रांसफर रिक्वेस्ट स्टेशन मास्टर को स्टेशन में जाकर देना होगा। इसके साथ आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स भी देने होंगे। जिस व्यक्ति के नाम पर आपको टिकट ट्रांसफर करना है उसका आधार कार्ड या पैन कार्ड दिखाना होगा। यह स्पष्ट है कि आप किसी दोस्त के टिकट पर सफर नहीं कर सकते। रेलवे सिर्फ फैमिली मेंबर्स के नाम पर टिकट ट्रांसफर की परमिशन देता है।